एक गाड़ी में आप कितना टन लोड रख सकते हो। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका डे 20 ऑफ ट्रांसपोर्ट लाइन। घर से निकलते ही मैं जाता हूँ लोडेड गाड़ी में सीएनजी भरवाने और उसके बाद मैं जाता हूँ बैंक में चेक डिपॉजिट करने। फिर दूसरी गाड़ी में चेक करता हूँ कि वेट अंडर वेट है नहीं है और फिर निकल लेता हूँ सीधे मैं ऑफिस के लिए। ऑफिस में आके करी पूजा पाठ, भगवान को हाथ जोड़े और लग गए अपने अपने काम में। फिर दिन के टाइम मैं चले जाता हूँ गाड़ी में बैठ के कंपनी के लिए और लोड करते करते हो जाती है हमें रात। फिर यहाँ पे फाटक भी बंद होता है, फिर आते हैं हम रात को यहाँ अनलोड कराते हैं और आ जाते हैं रात को घर। लाइक शेयर सब्सक्राइब, बाय बाय।